हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब लोग? आई होप कि सब लोग ठीक होंगे। मैं भी एकदम से मस्त हूँ। सो गाइस, आज की ब्लॉगिंग की शुरुआत हो रही है सुबह के 9 बजे से और मेरे छत से, क्योंकि मैं अभी छत पे आई हूँ। अंदर ही अंदर बोर हो जा रहे हैं आजकल, क्योंकि कोहरे से ना बाहर निकलने लायक नहीं हो रहा। आज भी इतना ज़्यादा कोहरा लगा है, बहुत ज़्यादा। तो मैं ऐसी छत पे घूमने आ गई, फिर भी ठंडे में ही अंदर अंदर बोर हो रही थी। तो मैं भी नाश्ता वगैरह बनाती हूँ, नीचे बताती हूँ। और मौसम तो देख ही सकते हो, कोहरे से कुछ नहीं दिख रहा। अब तो सामने वाले घर भी नहीं दिख रहे, इतना ज़्यादा कोहरा लगा है कि भी बताओ। पूरा अंधेरा हो रखा है और कपड़े भी भीग गए हैं सारे रात भर में। ठंडे से जैसे हाल ख़राब हो गए यहाँ कि ही बताऊँ। इससे ज़्यादा तो पहाड़ों में कम ठंडा होता है। अच्छा है आजकल के लिए, पहाड़ों में धूप भी आ जाती है अच्छी सी और ठंडा भी कम होता है। कितना अंधेरा जैसा हो गया यार। कचरा वाला भी आ गया। मैं भी अब चाय वगैरह बनाती हूँ, अपने पति को भी उठाती हूँ। अभी सोई हैं, उठी नहीं है। फिर वो भी ड्यूटी पे जाते हैं और मैं भी नाश्ता वगैरह दूंगी, सबको नाश्ता वगैरह कराती हूँ। पहले बनाया नहीं है मैंने। सुबह के 10 बज गए हैं और अभी हम लोग हॉस्पिटल को जा रहे हैं, क्योंकि मेरे पति का थोड़ा स्वास्थ्य खराब है, फीवर वगैरह, सर्दी जुकाम लगा है। तो इसलिए हम अभी हॉस्पिटल को जा रहे हैं। और कोहरा कम होने के बजाय बढ़ते जा रहा है। पूरा अंधेरा हो गया, अंधेरा है ना। कितना प्यारा सजा रखा है इधर हॉस्पिटल के सामने ही है ना। रेडी है, न्यू ईयर पे सजा रखा होगा ना, ये न्यू ईयर पे सजा रखा होगा ना। जब हम हॉस्पिटल पे पहुंच गए हैं और आज पहली बार हॉस्पिटल में कम भीड़ देखने को मिल रही है, बहुत कम भीड़ है। तो मेरे पति पर्चा कटाने को लेकर जा रहे हैं। चलो ठीक है, जाओ फिर। अभी हम रूम पे आ गए हैं दिखा के। तो टेस्ट वगैरह तो कुछ नहीं करवाया, लेकिन ऐसे खाली बाहर की दवाएं लिखा दी। अगर फर्क होगा तो ठीक है, वरना फिर कल दोबारा जाएंगे हम, है ना। कल सोती कब? 1-2 दिन बाद। 1-2 दिन, हाँ, जो जब भी मतलब कल या 1-2 दिन, जब भी ये जाना तो पड़ेगा ना। चलो खोलो चैनल, चलो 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 चल मेरे घोड़े। ठीक ठीक ठीक। आना, रहने दो, रहने दो। तो भाई अब हम भी रूम पे पहुंच गए हैं और देखते हैं आज के ब्लॉग में क्या क्या होता है। दिन का 1 बज गया है और अभी हम छत पे आ गए और थोड़ी बहुत धूप भी आ गई है। ज़्यादा धूप तो नहीं आई है, हल्की हल्की धूप भी आ गई है। और आज मेरे पति की भी छुट्टी है, वो भी ड्यूटी नहीं जा रहे हैं आज, क्योंकि थोड़ी तबीयत डाउन है इसलिए। और इधर ही मेरी भांजी जो कि कल आए हैं, और इधर दिव्या और ये उसके डॉगी, पागल डॉगी। आप पागल, ओए मुँह तोड़ दूंगी, चल निकल। और इधर दिव्या की आमा। और अभी हम सभी लोग मस्त करके धूप सेकते हैं इधर, है ना। मम्मी आ गई। कैसा लग रहा है धूप में, छत में है? कैसा लग रहा है? मजा ही आ रहा है। दिल ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। और उधर क्या जा रहा है? हेलीकॉप्टर दिख भी नहीं रहा है, कोहरे में ऊपर ही है। अमो ठीक है ना। अच्छा चेहरा आया मोई गे है, मोई रे। नहीं है, दिखा नहीं। अच्छा ओ दिव्या, गुन्नू आ क्यों नहीं रहे हो? हाँ इधर इधर आ, इधर आ जल्दी। और नेट बंद कर दूंगी, हॉटस्पॉट नहीं दूंगी। देखना कितनी जल्दी आती है। आजा गुन्नू, हॉटस्पॉट इतनी जल्दी आएगी ना। देखा, मैंने तो बोला ना चल इधर आ, हॉटस्पॉट नहीं दूंगी, कहा इतनी जल्दी आ गई।
अरे केक है तो कल हम दे भी देते, कल आप आए ही नहीं। केक बनाया था तूने? क्या क्या डाला था केक को? ओए भालू, जो डालते हैं। रेसिपी बता। ओए भालू इधर देख, ऊपर देख। हाँ हड्डी बोलो। मुंह तोड़ दूंगी, हड्डी बोलेगी तो। कितनी डरावनी लग रही थी, ऐसे थोड़ा दूर था। नहीं जाऊंगी, डरो डरो मेरे से। लग रही है। सो हेलो गाइस, सो अभी हो रहा है बैक टू माय अनदर मिनी ब्लॉग। नो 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 इट्स नॉट अ मिनी ब्लॉग, इट्स फुल ब्लॉग। हाँ तो अभी दिन के बजे हैं 1:30, तो आज मेरी भी छुट्टी है। 1:30 ही होता है, 1:30 क्या होता है? हाँ जो भी होता है। तो दिन के बजे हैं अभी 1:30, तो अभी हम लोग जो है छत पे बैठे हैं क्योंकि आज हल्की हल्की सी धूप भी आ गई है। छत में बैठे होंगे। तो मेरी भी छुट्टी थी, हल्का सा मेरे को जुकाम था। हाँ दीदी ने पहले बता दिया है। हल्का नहीं, थोड़ा ज्यादा था, तो इसलिए छुट्टी नहीं मेरी को। बहुत कम था, ठीक है, तो अभी ये लोग की प्रैक्टिस कर रहे हैं डांस, ये डांस कर रही है और ये क्या है, दिख भी रही होगी वो। कौन है ये? दुन्नू। ठीक है, ये दुन्नू है और इधर बबली, इसको भी जुकाम लगा है, इधर मम्मी को भी जुकाम लगा हुआ है। सब लोग जिसको जुकाम लगा है, सब लोग अभी हम छत पे बैठे हैं। और अभी हम लोग क्या करते हैं, वो बनाए क्या आज? क्या? नींबू। नींबू कौन सा है? जुकाम में नींबू खाते नहीं खाते? नहीं खाते। अच्छा, तो अभी इनका होने वाला है कुछ दिन में। कब है तुम्हारा डांस कंपटीशन? 14 जनवरी। 14 जनवरी को? वो तो मैं बाहर से मैं वो देख रहा था, क्या कहते हैं, उत्तरायणी को। जो घूम रहे थे ना वो टुक टुक में, वो तो 8 तारीख को दिखा रहे थे। 7 तारीख से है ना, उसमें खेल प्रतियोगिता भी है ना। अच्छा, इन लोगों को तुम्हारा 8 को, अब तुम्हारा 10 को है। अच्छा, मेला लग रहा है 14 सो को। गाइस अभी ये लोग क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो एक और दिखाते हैं इनका। इनका या उत्थान मंच मशीन है। नेट मैंने कुछ नहीं किया, नेट नहीं चल रहा। तो अभी ये प्रैक्टिस कर रहे हैं, नेट भी नहीं चल रहा है, हवा इतनी तेज चल रही कि नेट भी नहीं भाग जा रहा है। 5G नहीं चल चल गया। शरीर कितना ढीला छोड़िए थोड़ा। दुन्नू और दिव्या ऐसे करे आप। डन। तो गई दिन के 2:30 बज गया है, तो अभी हम लोग मैगी बना रहे हैं और दिव्या मेरी कैमरामैन बनी है और सभी लोग अंदर बैठे हैं। तो अभी मैं मैगी बना रही हूँ, देखते हैं कैसी बनती है ना दिव्या। पहले काट लेते हैं सबको एक साथ, एकदम सेम कलर। देख कैची, और इसका कैची भी इतनी तीखी है कि क्या ही बताऊँ। नमक ही नहीं डाला था ना, क्योंकि नमक खत्म था। अभी दिव्या लोग गए लेने, मेरे को याद ही नहीं था सुबह से नमक खत्म है करके। सुबह रात के 10 बज गए और हमारे खाने की तैयारी भी हो गई है। और आज खाने में बनी है आलू की सब्जी और रोटी, और उसमें तो सो गए हैं। उठ जा यार, थोड़ा खा ले। यस। तो अब हम भी खाना खाते हैं और आज की वीडियो को बस इतना ही रखते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।